मुगल शहजादे जहांगीर ने एक दिन अपनी नजरी महफिल में एक ख्वाजा सिरा को फारसी में गधा कह दिया। ये बात अकबर बादशाह तक पहुंची तो बादशाह ने शहजादे को तलब कर लिया। शहजादे ने गलती का इतराफ़ कर लिया। अकबर ने इससे कहा, शेखु कम्हार और बादशाह की ज़बान में फ़र्क होना चाहिए। शहजादे ने जवाब दिया, अब्बा हुजूर मेरी ज़बान फिसल गई थी। बादशाह ने कहा, बेटा जो शख्स अपनी 2 तोले की ज़बान काबू में नहीं रख सकता वो लाख कोस वसी सल्तनत कैसे काबू में रखेगा। बादशाहत ज़बान से शुरू होती है और ज़बान पर ही ख़त्म होती है। ज़बान को लगाम देना सीखो, सल्तनत खुद ब खुद लगाम में आ जाएगी।